एक गांव में एक प्यारी सी बकरी रहती थी। उसी गांव में एक वफादार कुत्ता भी रहता था। दोनों एक ही किसान के थे, लेकिन कभी आपस में बात नहीं करते थे। एक दिन जंगल के पास चरते समय बकरी रास्ता भटक गई। तभी एक भेड़िया उसे घूरने लगा। बकरी बहुत डर गई और मदद के लिए आवाज लगाने लगी। कुत्ते ने उसकी आवाज सुनी और तुरंत वहां पहुंच गया। उसने जोर से भौंककर भेड़िए को भगा दिया। बकरी की जान बच गई। उस दिन के बाद बकरी और कुत्ता अच्छे दोस्त